भाइयों आज जा रहे हैं हम व्हील गिरवाने गाड़ी में करोल बाग। और हमारे साथ है हमारे कोसी यादव परिचय दो। कहाँ से हो आप? करीमपुर से। कोसी करीमपुरिया फ्रॉम बमेटा बिहाया फ्रॉम रहता सरफाबाद। और ये भाई साहब इनको गाड़ी की बहुत खुशी है। ये खुशी के चक्कर में खुश है। नहीं गाड़ी खुशी। हाँ मतलब खुशी की खुशी है गाड़ी की। डीएनडी पे है भाई साहब और हम करोल बाग जा रहे हैं। आपने आपकी यमुना नदी जय हो यमुना मैया। और अब चल दिए हम करोल बाग की तरफ। अब मिलेंगे वहीं पे दिल्ली के जाम में। गाइस अब हम आ गए हैं नीली गाड़ी के सामने। अब हम जा रहे हैं तगड़ी सिक्योरिटी है। बंगला साहब यहीं पे कहाँ गए? ये बंगला साहब। गाइस अब हम आ गए हैं करोल बाग मार्केट में। अब यहाँ पे देख रहे हैं हम टायर। ये भाई हमें मिले। कहाँ से आए हो भाई आप? भाई हम नोएडा से हैं। भाई आप कहाँ से हो? करीमपुर से? हम बहुत दूर से भाई। बहुत दूर से। लालकुआ से? बमेटे से? अलीगढ़ से। अलीगढ़ से। पुरबिया हो तुम तो? पुरबिया बहुत मारूंगा पुरबिया बहुत मारूंगा तो। चलो देख लें भाई साहब, हम देख लें बिल वगैरह तब कह रहा जब आ जाए ना तो फोटो ले जो बता दूंगा मैं। भाई साहब टायर की दुकान पर आ चुके हैं। टायर देख रहे हैं वोसन। कोसी भाई ने ये वाला टायर पसंद कर लिया है। कोस भाई देखो बहुत तगड़ा लग रहा है। कोसी ऐसी पकड़। ये हो गया कवर पेज के लिए। ठीक है राठौड़ मता देख तेरे बिना भी हम टायर ले सकते हैं। तेरे बिना तो भाई साहब हमें टायर मिल गए हैं। रिम भी मिल गए हैं। रॉन्ग साइड चल रहे हैं। अब ये पहुंच गए टायर जोन पे। एक ये थार खड़ी है दिल्ली नंबर। चढ़ा दे तेरे छाती पे। इस दुकान में मिले हैं टायर जोन इंडिया पे। अब गिरवाएंगे इसमें व्हील। काले फाइनल कर दो भाई। काले काला फाइनल कर। काले हैं कहाँ बड़ा में अब जिगन आ गए कतई भी। स्कूटी हटा दे। कोसी गाड़ी को पीछे ले गए इधर दाब दो। ठीक है भाई साहब ड्रीम आ गए हैं। येलो में बिल्कुल ये वापस रखवा दिए हमने। अब चढ़ेंगे। अब देख लो कैसे कैसे चढ़ेंगे। सब रोबोट की तरह काम हो रहा है। रोबोट की तरह। देखते रहो। कोसी भाई खुशी है तुम्हें? बहुत तगड़ी खुशी है मुझे। भाई को भी खुशी है। बता देना भी कौन से वाले। ये है भाई फर्स्ट लुक। नहीं कर तो बट पुलिस मार के देगा भाई। पुलिस मार के देगा। देखिए मोटे मोटे से लग रहे हैं मतलब। तो गाइस टायर पहुंच गया है। टायर पहुंच गया। नट वो वाले लगे हुए महंगे वाले। ये वाले हाँ ये कल कोच भाई टायर कैसे लग रहे हैं? टायर बढ़िया लग रहे हैं। ना देखी भाई चलती हुई ना दिखे। करवाना हो तो करवा दे। वो बड़े स्टार में लगे। या करवाना हो तो अब भी लगा अब भी लग जाएगा। करवाना हो तो बता करवाना। बता मन कर रहा है? अब भी देख ले। अब भी हो जाएगा काम। कैसे ना रे हो जाएंगे लगे लगन किस चीज में खर्च करे? पिंक ना येलो करवा। येलो क्या कलर है इसमें? 7 कलर में देखो काला 2 कलर दिखेगा येलो और लाल दिखेगा बहुत अच्छा। येलो करवा। येलो करवा। येलो करवा। 200 रुपये तुम लगाए
ये उतार खोल दे। डाल के और सुन फैले ना कलर भाई, फैले ना कलर। हवा चल रही है भाई, हवा चल रहा है। हवा चल रही है। ऑरेंज दिखाएगा भाई। तेरा सफेद कराएगा उसके बाद कराएगा। हाँ अब आया कलर खिल गया था। समझदार तो है वैसे तो। क्या हुआ बे? कॉलेज का बाल्टी है दिख रहा, ये दिख रहा फिर जाना है अपना काम कर। सिल्वर है यूं। इसके बाद इसे अंदर भी होगा, तेरा जर भी खत्म होगा। तो मैं अपने तरफ से लाके मार दे रहा हूँ, नहीं तो इसका भी पैसा ले लेगा वो। कब पैसे लेता है? चलवा रहे हैं दोनों पेड़ का चल रहे हैं। हाँ अब इस पर चढ़ जाएगा ऑरेंज। ये चढ़ेगा चमक ही नहीं आ रहा है। दावत करेंगे दावत। अब आया और खिलेगा तो मार रहा था ना, फटा रहा था पे। रिदार क्या? रिदार नमस्ते। अब आया खिलेगा। हेलो दिलवा रहे हैं। रख देना, ले तू इसे पी, ले इसे पी। अरे पी, अरे रखिए पी तो सही, पी ले, पी ले। भाई साहब ऑरेंज करवाई है, अब ऑरेंज से करवा रहे हैं ब्लैक। ब्लैक अच्छे लग रहे हैं यहाँ हकीकत में। ये कोसी लेवर तुमसे कोसी गाड़ी अपनी अपनी कह रही है। मैंने कही ब्लैक ले ले, पर जल रहे हो तू, जल रहे हो भाई साहब। किसी का काम करवाना हो तो करोल बाग आए। ये अपने कोसी भाई की दुकान है। सही लग रहे हैं भाई। इसी पे इसमें ब्याज देना पड़ता है, फाइनेंस हो जाएगा आपका बजाज से। भाई साहब पैसा कट चुके हैं गाइस। दर्द हो रहा, 24,174 का दर्द हुआ। ला 24,174 का दर्द होगा। अरे खुशी इनकी है बस, खुशी। दर्द ये है, दर्द ये है। अब देखिए ब्लैक में लग रहे हैं। दे देख देखो, रख दे दे यहाँ देख कैमरा में। अभी साफ हो जाएगा। अभी तो ये लगाएंगे, ए मारुति के अच्छे लगेंगे। ये लग चुके हैं भाई कंपनी, जिस कंपनी के हैं। और ये हमारे वीडियोग्राफर लगा लगा लगा। हाँ बस ऐसी इसमें लगा दे। वैसे ठीक लग रहे हैं वैसे हैं? बढ़िया बढ़िया ओके कलर के हिसाब से ये ठीक है। उससे दूसरा वाला सिल्वर से कर दिया भाई। ये लग गए भाई येलो व्हील। और देखो चलाने का नतीजा तरीका लग गए भैया। चलो भाई टाइम बढ़ा दे। इंडिकेटर दे, इंडिकेटर दे रहा। अगर चाय पानी में हम पेप्सी पी में सब एक और काम करवा रहे हैं गाइस। सब हम ग्रिल बदलवा रहे हैं गाड़ी की, लगे हाथ। ये भाई लग रहा है हमारे साथ में मेहनत कर रहा है। और तुम्हें दे रहा हूँ, ये देखो वीडियो। ये भाई साहब गाड़ी में काम चल रहा है, खुलवा दी सारी गाड़ी। हॉर्न बदलवाएगा, हॉर्न कंपनी के अच्छे लगे। हेलो उठा दे भाई पर्दा। दे देना, दो दे दो। फाड़ दे यार। देखो कितने सारे आदमी देख रहे हैं। एक ग्रिल है, एक ग्रिल का पर्दा उठाने को। ये है भाई
ग्रिल। ये लग रहे हैं अपने पता ना किससे, पिंकी से लग रहे हैं, इन्हें कोई मतलब नहीं है। इससे गाड़ी लुक आ जाएगी। ये कलर तो ना उड़ता भाई, इसका गारंटी रहती है कितने साल की? 1 साल गारंटी है। कार्ड बना देगा भाई, हैं? बिल तो देगा भाई, बिल तो देगा। वो ठुकना तो एक्सीडेंट तो कुछ भी है, वो तो अलग चीज है। ना जाओ कहीं भी ना जाती ये चीज। कहाँ जा रही है? कहीं नहीं जाते। कहाँ का भाई? इटावा का? ईटा का और बिहार का। तो कलर ही मैच नहीं खा रहा तेरी में तो यार। अभी खाएगा मैच। हम दिखेगा क्या भाई? यूं दिखेगा बस सामने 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 ग्रिल दिखेगी, अंदर का नहीं दिखेगा। छे दिखेंगे बस 6 दिखेगा। लगा बुके ना। चलो मिलते हैं लगने के बाद अब तुम सबको, ठीक है जी। भाई इधर से बैटरी इधर सही बैठी है यार, ठीक कर दो यार। इधर से तो ठीक आ रही है भाई, इधर से तो फिटिंग तो ठीक है, और इधर से ना आ रही भाई फिटिंग। इसे ठीक कर, खोल ये वाली ये खोल के ना हल्का सा। हाँ जो भी है फिट करके दे दो यार हमें। जल्दीबाजी मत करो, काम कर दो बढ़िया। दोबारा बुलाने वाला काम करो भाई। जिधे जैसा उधर बैठ रहा है ऐसा ही बैठा दे, और ना तो खोल के धर ले। कौन ये? ये भैया हल्का रहेगा। आफ्टर मार्केट में हल्का आता ही आता है, ऐसा ना जेनवन वाला ना आता भैया। जो जेनवन वाला जो हो रहा है वो मैं कर देता हूँ। अगर ठीक ना बैठे मट्टी, ठीक ना बैठे तो भाई हमें मजा नहीं आ गई गाड़ी में। ये देख लो, इससे ज्यादा ना बैठेगा। उधर का क्यों बैठेगा? इधर बैठा हुआ है, इधर नहीं बैठा हुआ। पेच टाइट है ना, पेच इधर भी तो टाइट करने दो। पेच टाइट कर दो, कर देना आपने। पेच भी लगा भाई। देखिए भाई तू क्या जा, दो लग जाओ भैया। सही से बैठ पाओ यार, बैठो यार। हमारे घर बड़े इंजीनियर बैठे हैं, बैठा देंगे। कैसे खुलवा लो भैया। आराम कर ले यार। भाई सही बैठा हो, हमारा दिल बैठा जा रहा है। हमारा भाई दिल बैठा जा रहा है, सही से बैठा हो। कुछ तो बोल। कुछ तो बोल। इसमें अंदर बाहर क्यों कर रहा है? जाम हो गया। जानता है अंदर बाहर करना? जाम हो गया। कोसी भाई का औजार जाम हो गया। ये भाई साहब ये देखो, पिंकी सा लग रहा, पिंकी सू यहाँ ऐसे ही पड़े हैं। कोसी भाई पिंकी सू लग रहा। करो भाई, दोबारा बोलो भाई। पैसा ना तो अगर काम बढ़िया हो गए। ये डायलॉग बोलूं, पैसा ना दुखता, काम दुख है जो बेकार हो गए। ये क्यों निकल रहा? तो उधर का टाइट है यार। ये इस पे एलपी मार दे यार, अगर निकल रहा हो तो। यूं देख द्वारा आगे बाहर को, इसका लोक लगा ना, इसके लोक लगा। लग गया। हाँ वो लग गया, छोड़ दे। द्वार निकल गया, उधर का मारा, इधर का निकल गया। हेरा फेरी वाला हिसाब हो रहा। उंगे से बैठे तो इंगे को निकल जा। ये सब सही से बैठा यार, बेगर बैठा ही हम ले भी ना जो बैठ ऐसे बैठा यार। उधर भी छोटे छोटे आराम से लोग देखना कहाँ पे लोग है वहाँ पे। सही से बढ़ा दे यार तरीके से भाई। दोनों ने बढ़ा मड्डी लोग से यूनिक का बड़ा लोग बढ़ाते ना, नहीं एक लोग तो काम कर रहे हैं। जो सारे लोग हैं सारे ऐसे अपना अकाउंट बना ले यूट्यूब को। ज्यादा नाम यार यूट्यूब पे ज्यादा नाम 1.5 लाख ही आके जा दिखाने को यूट्यूब। अभी दिखाऊंगा भाई, पहला काम करवा लूँ। नाम ले भी आगा तो क्या हो दिखिया बोला यार। और दूसरे कारीगर बुलाओ, ये इसका मना कर रहा, हाथ खड़े कर दिए।
दोनों तरफ से बैठना हड्ड बट तोड़ रहे हो यार तुम तो यार गुस्सा हमारा मत जीव दिखा। है जोर पड़ रहा भाई हमारा जीव जोर पड़ रहा यार ट्वीट करो भाई यार मैं तुम्हें ये अब अशोक देखिए भाई साहब ग्रिल ऐसी लग रही है और जिस टाइम ये दिन में दिखेगी उस टाइम देखना। चलो भाई साहब यहाँ से गए, यहाँ से निकल रहे हैं। अब हम निकलने के बाद मिलते हैं हम घर। ये हमारे ड्राइवर और ये देखो कोस यादव कहाँ बढ़ रहे हैं। ये कोस यादव बाय बोल रहे हैं। अब चल रहे हैं भाई साहब घर, मिलते हैं दूसरे व्लॉग में।